हेलो दोस्तों, ये है मर्सिडीज़ V250 2019 मॉडल। इसमें एक्सिलरी बैटरी का प्रॉब्लम आ रहा है। फ्रंट राइट साइड सीट के नीचे पीछे की साइड में इसकी एक्सिलरी बैटरी आती है और सामने की साइड इसका मेन बैटरी आता है। तो गाइस, ये हम लोग एक्सिलरी बैटरी चेंज करना था हम लोग को। तो हम लोग ने एक्सिलरी बैटरी को खोल दिया है। अभी कस्टमर लेकर आएगा, इसके बाद हम चेंज करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।